हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। सुबह उठ चुके हैं, 8:30 हो रहे हैं। गाड़ी थोड़ी गंदी हो रही है बाहर से, तो इसे साफ़ करवाने जा रहा हूँ। होटल वाले से पूछा है, उसने जगह बताई है, तो वही सेम चीज़ जो कल रात में बताई थी। इसका कोल्ड स्टार्ट होने दो, थोड़ा टाइम दिया करो गाड़ी को सुबह सुबह, ठीक है। और कल बढ़िया एवरेज पे चलाई गाड़ी, 90-100 पे चलाई, बढ़िया एवरेज मिल गई 20 की। 21-22 दे रही थी, आते आते थोड़ा यहाँ पे जाम लगा तो 20 होगी, ठीक है भाइयों। हेलो भाइयों, सुबह सुबह ब्लैक कॉफ़ी चल रही है और बढ़िया मेटाबॉलिज्म फास्ट कर रहा हूँ। ट्रिप पे आओ तो डाइट मत भूलो। कल भी मैंने फ़िश और चिकन, हाँ कल भी मैंने फ़िश, चिकन और मटन खाया है। और अब सुबह सुबह बढ़िया ब्लैक कॉफ़ी। ये रही भाइयों, मैंने गाड़ी दी है गाड़ी साफ़ होने के लिए। ये रही अपनी कन्नो। हो गई अंकल, बढ़िया कर दो यार। मेरा मैं पहले तो भाइयों फ्रूट खाया है सुबह सुबह। पहले मैंने पाइनएप्पल खाया, फिर अब ये पपाया खा रहा हूँ, और अब परांठे और ये पोहा। फिर उसके बाद निकलते हैं। गाड़ी मैंने बताई थी, निकल दिए हैं भाइयों होटल से। ये कर दिया चेकआउट और पहला गियर आगे, फिर उसके बाद फिर पीछे। पर गाना चला के तो भाइयों, एक रिसॉर्ट करा है, एक भाई ने करवाया है, वहाँ जा रहे हैं। ये रास्ते चेक करो, फुल जंगल में से बढ़िया। भाई जो अभी जिस होटल में चेक इन किया था ना, जो मैंने अभी पीछे वीडियो बनाई थी अंदर घुसते हुए, मतलब होटल नहीं है, रिसॉर्ट है। ये खाना आ चुका है। आज ट्यूसडे लग गया तो वेज खा रहे हैं। बाकी ये कुछ रूम है और दिखा देता हूँ। ये वॉशरूम है, ये मेरा हूँ, ये वॉशरूम। बाकी खाना खा के दे बताता हूँ। अभी अभी नया ही है, इसकी अनबॉक्सिंग भी हम ही कर रहे हैं चीज़ों की। हेलो गाइस, अब रामनगर फिर से जा रहा हूँ मैं अपने रिसॉर्ट से, थोड़ा सा शाम को घूमने। 7:30 बज रहे हैं। और ये इस व्लॉग में 4-5वीं बार बता रहा हूँ सेम चीज़, ठीक है। इसका कोल्ड स्टार्ट हो रहा है 1.5 पे RPM है। 1 से RPM जैसे नीचे ना चले जाए तब तक गाड़ी हिलाया मत करो, चाहे कोई मर रहा हो, ठीक है। और अपन थोड़ा व्यू के लिए इसका कर देते हैं। ऊपर धुंध जम रही है भाइयों। ये है रामनगर का रास्ता मेरे रिसॉर्ट से, और ये पूरे जंगल में है। और जो ऑनर था वहाँ का, उसने 2-3 बार बोल के भेजा है कि हिरन, शेर और भालू ये सब इस रास्ते पे मिलते हैं, तो 2 व्हीलर्स अलाउड नहीं है। 2 व्हीलर्स ये लोकल घूम रहे हैं, पता नहीं कैसे घूम रहे हैं, पर बिल्कुल गाड़ी खड़ी करके रोक के उतरने से बिल्कुल मना करा है। ये देखो, ये दोनों तरफ जंगल है।
भाई और हिरन दिख गए, ये रहे अपन गाड़ी में, ये भाग गए। ये चिल्ली चिकन आ गया स्टार्टर। फिर मैंने चिकन मंचाओ सूप मंगा लिए 2, और इस टाइम 12 बज रहे हैं। 12 बजने के बाद का है, मतलब ट्यूसडे था ना कल, तो 12 बज गए थे। फिर मैंने चिकन खाना शुरू किया था। भाइयों खाना तो आ गया, पर मेन चीज़ है ये मैं व्लॉग में नहीं बोल सकता, पर ये चीज़ है जंगली। अब जंगली से अब समझ जाओ, जो भी पूछेगा उसको बता दूंगा। देख लो गाइस, ये ज़्यादा लोगों ने खाया नहीं होगा, पर ये राइस है, ये रायता है, और ये चिकन। फिर सॉसेजेस के साथ अपना व्लॉग एंजॉय करा। enjoying my own vlog. Zoom. Zoom. शक्ल से। तो भाइयों मेरा मतलब एक और ये रिसॉर्ट बुक करने का रीज़न ये था कि मुझे इस दिन की सफारी मिली नहीं थी। मतलब ये दिन लग गया है 24 को मेरे को सफारी नहीं मिली, तो इसलिए मेरे को फिर से रिसॉर्ट लेना पड़ा। बाकी आप लोग रूम देख लो मेरा, और ये बाहर दे रखी है, मतलब 2 सीटिंग और लॉन वगैरह, बॉल और बालकनी वगैरह दे रखी थी। और बाकी मैं कल दिखाता हूँ, मतलब नेक्स्ट व्लॉग में दिखाता हूँ बढ़िया सफारी। चलो बाकी तब तक के लिए डू लाइक, सब्सक्राइब, शेयर माय चैनल। थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग।